ये देखल जब पैर यहाँ से हैं, यही वाले में समस्या ढेर लगत है। का घाव भी लगल का पहले का? हाँ अच्छा अच्छा, एक मिनट लूज रखिए तो एकदम लूज, थोड़ा थोड़ा आप थोड़ा तनके दुखी करिए, बस लूज रखिए, पानी से और फिर लूज रखिए थोड़ा। अब फैलाओ, वो दुखाए तनके से, आज पहले देना थोड़ा ढीला करा, अब ढीला करा, ढीला करा, लूज है वाले में। क्या दिक्कत है वाले पैर में? थोड़ा उसे ना मतलब लेट जा, हाँ लेट जा, ये तो मत छुआ, ये हवा अरे पर किस छोड़ा था, अरे अभी जल्दी कुछ ना हो, ये के मत छुआ भैया ढेर दर्द कर रही कितना सा लेटा, ये तो खाए लगी हो तनी गली में थोड़ा सा लेटा आता बिना देखो आराम ना हो यार, ओके प्लास्टर भर लगा उससे ना मतलब बस देख लो, पता नहीं चला कौन सा आलू के मत छुआ। तो अन्य मुझे